हाँ जी गाइस, चेक करें ये मौसम। आए हाय हाय हाय, ओए होए, मौसम माशाल्लाह बहुत। हाँ जी गाइस, ये देख आशम, एक मिनट खड़े होना, एक मिनट खड़े होना। देखना अगर फ्रिज खोलना, एक मिनट गाइस, देखना आशम कितना छोटा लगता है। इसके अंदर ना सुकून से आशम मतलब के ना अंदर बैठ भी सकता है। ये देख भाईजान तैयार हो रहा है, ये देखो भाईजान, आपको पता है, मैं तुम्हें पता है भाई, तुम जान के कर। तो गाइस इससे पता है ये ड्रामेबाज बहुत है, क्योंकि आगे यही होता है, सबसे पहले यही होता है, सारा पता ये कर रहा है। तो यार बिना देर के लिए और दिखाते हैं आपको सरप्राइज जोन सा तैयार किया हुआ है। अली अहमद भाई, वीडियो बनाओगे आप? नहीं, मैं ऊपर उसका भाई चुप कर। लेवल है तेरे यार दा, तेरे भरा दा लेवल आ, अभी तैयार है, फुल तैयारी में है। एक बार और झलकी दिखा देते हैं आपको, एक मिनट ऊपर से उतारना नहीं। ये देखे सरप्राइज तैयार है और आपको दिखाना है, ठीक हो गया गाइस। चल चल चल, तू क्या है, इसे लेकर किधर गया था भाई? भाई मैं इधर गया। पता ही यार, मैंने कब का देर भैया, आधा घंटा हो गया, ब्लॉग नहीं मैंने तैयार किया, ब्लॉग बनाना है भैया। तलिया में साइड पर जाए आप, आगे पीछे साथ तारा साहब गाइस। इम्तियाज क्या इम्तियाज क्या कहते भाई? टाइम की घड़ी। हाँ, टाइम की घड़ी खत्म हुई। तो अब हम ब्लॉग स्टार्ट करते हैं, तो सरप्राइज दिखाते हैं भैया। एक मिनट, हम दोनों आता तू छोड़ देना। 1 2 3। एक मिनट रुको जरा, सबर करो। बोला था धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। 1 2 3 गो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक आप ब्रांड न्यू व्लॉग। बहुत बहुत और प्यारा बना हुआ भाई, देख ले। इसके अलावा जो उनसे है भाई, फैसलाबाद में बहुत बहुत अच्छा भाई मौसम बना हुआ, देख ले। ओए हाय हाय हाय, माशाल्लाह बहुत बहुत प्यारा मौसम बना हुआ फैसलाबाद में। और सुबह की भाईजान हनेरी आ रही है, बारिश नहीं हो रही। तो मेरे भाई का काम चेक करो, इससे मैं पहले भी मना किया, फिर तू माना होता है कि नहीं यार। ये मैं छोड़ दे यार, व्लॉग बनाना, एक स्पेशल चीज दिखानी भाई। और भाई स्पेशल चीज यार, आप भी कह रहे होंगे छत पे बहुत ज्यादा गंद पड़ा हुआ, क्योंकि यार भाई जरा हमारा कमरा है ना, उसे टाइलें लगानी, क्योंकि टाइलें पड़ी हुई ऊपर। ये देख ले, हट जा लिए मत, क्योंकि ये देखे हमारी छत पे उधर भी टाइलें पड़ी हुई सारी, जोन सा है काम शाम होने वाला। तो ये बाकी जोन सी ये भी टाइलें हैं, तो ये अली अहमद का काम देख लें। अली अहमद छोड़ दे यार, क्योंकि व्लॉग नहीं बनाना, एक स्पेशल चीज दिखानी है। अभी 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 निकली है मेरी गुड्डी आगे से। छोड़ दे यार, मैंने फाड़ देनी है सारी। छोड़ दे छोड़ दे, व्लॉग बनाना। स्पेशल चीज जोन से हमने नहीं लेकर आए, वो कौन सी? वो लाहौर से जो लेकर आए। कौन सी? नहीं पता? नहीं, कौन सी? अबे भाई तू साथ तो लेकर आया यार। मैं गाइस आपको बता दूं, मैं ना इस्माइल भाई के साथ नहाने चला गया स्विमिंग पूल पे, तो अली अहमद आता, अली अहमद फैसलाबाद था, सॉरी। मैं इस्माइल भाई के साथ चला गया था तो नहाने के लिए पूल पे। वो भाई व्लॉग नहीं पोस्ट किया। क्यों नहीं पोस्ट किया? उसमें ना थोड़े यार छोटे 2-3 शॉट हैं, वो शॉर्ट वीडियो दूसरी क्लिप बनाई है, मतलब कि हम टिकटॉक टाइप बनाई है। आपने मेरी प्रोफाइल पे देखे ही होंगे। और भाई वो मैंने सारा दिखा दिया, आपने टिकटॉक प्रोफाइल पे मेरी देखा ही होगा, जोन से मैंने टिकटॉक पे शॉर्ट वीडियो अपलोड की है। तो उसका जोन सा है ये, जोन सा भाई छोटा, ये से मैंने लेके जाना पड़ता भाई जान नीचे पकड़ के, क्योंकि ये ऐसे नहीं जाता। अबे चुप कर भाई, चुप चुप चुप, खामोश यार। मैं ना आपको दिखा नहीं सकता, क्योंकि घर में जरा थोड़ा खलारा भी पड़ा हुआ है। तो सरप्राइज जोन सा है, तैयार श्यार रखा हुआ है, फुल तैयार है, फुल कंपनी में भाईजान। तो आप सबको दिखाना है, इसलिए मैं ना सोची पड़ा हूँ भैया, आपको दिखा दूँ या ना दिखाऊं, तो क्या यार आप भाईजान। मुझे नहीं पता लग रहा है, चलो मैं जा रहा हूँ। अब भाई चुप करके इधर खड़ा रहा, मैं जा रहा हूँ। अबे भाई एक मिनट यार, लाइट ऑन कर ले, एक मिनट लाइट साइड ऑन कर ले भाई, शाम हो चुकी है। मुझे नहीं पता, मैं जा रहा हूँ। आए सरप्राइज भाईजान तैयार हो रहा है, ये देखो भाईजान। आपको पता है, मैं तुम्हें पता है भाई, तुम जान के कर रहे हो, क्योंकि एक मिनट, क्योंकि मैं ना तुझे पता है, क्योंकि तू इस्तेमाल भी करता है, इसलिए तुझे पता भी है।
तुझे पता है, तू जान के कर रहा है, तू जान के कर, पता है ये ड्रामेबाज बहुत है, क्योंकि आगे यही होता है, सबसे पहले यही होता है, सारा पता है ये इतना आपको दिखाने के लिए ना सिर्फ एक्टिंग कर रहा है। तो यार बिना देर के लिए और दिखाते हैं आपको सरप्राइज जोन सा तैयार किया हुआ है। अली अहमद भाई वीडियो बनाओगे आप? नहीं मैं ऊपर उसका भाई चुप कर, लेवल है तेरे यार दा, तेरे भरा दा लेवल आ। इधर ला मेरा कैमरा। ए गाइस आपको थोड़ा विजिट कराते हैं भैया, ये देखिए सरप्राइज थोड़ा सा आपको दिखाया क्योंकि अभी तैयार है, फुल तैयारी में है। एक बार और झलकी दिखा देते हैं आपको, एक मिनट ऊपर से उतारना नहीं, ये देखें सरप्राइज तैयार है और आपको दिखाना है, ठीक हो गया गाइस। और गाइस घड़ियाँ वेट की घड़ियाँ खत्म हुई, सरप्राइज ओपन करने जा रहा हूँ भाई। तो पहले यार मैंने अपने भाई को बुलाना क्योंकि वो बाहर गया हुआ है, तो मैं लेकर आता हूँ जरा, ठीक हो गया। इधर ही रखना है कैमरा मैन, तो वीडियो चालू रखना, मैं तो पकड़ के लाता हूँ। अली अहमद किधर है? अली मत इधर से भाई दिया वा किधर गया? तुझे मैंने यार कितनी बड़ी मैंने किया भैया, मुझे समझाया, मैं खड़काओ नहीं तेरे मुंह में, तू यार सरप्राइज दिखाया भैया ने कब तक यार गाइस, मुझे पता सब कुछ बात में मार अरे चुप कर, मैं करूंगा। तो गाइस इतना देर होगी है, मैंने सरप्राइज तैयार किए, व्लॉग बनाना है, तो एक और है, इधर आए तो भी जरा, अबे तुझे बुलाया, चल पीछे हो, चल चल चल, तू क्या इसे लेकर किधर गया था भाई? भाई मैं इधर गया। पता ही यार मैंने कब का देर भैया, आधा घंटा हो गया, ब्लॉग नहीं मैंने तैयार किया, ब्लॉग बनाना है भैया, तब मैं साइड पर जाए, आप आगे पीछे साथ तारा साहब गाइस इंतजार क्या इंतजार क्या कहते भाई, टाइम की घड़ी। हाँ टाइम की घड़ी खत्म हुई, तो अब हम ब्लॉग स्टार्ट करते हैं, तो सरप्राइज दिखाते हैं भैया, एक मिनट हम दोनों आता पीछे आता तू छोड़ देना, 1 2 एक मिनट रुको जरा, सबर करो, बोला था धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का, 1 2 3 गो। हाय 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 गाइस चेक करो, आ तो पकड़ो ये, ओए होए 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 ये कूलर। ओए होए हाय हाय गाइस चेक करे भाईजान, बहुत ये देखे हाय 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 अब लेंगे हम ठंडी हवा, आपको जरा ऊपर से भी विजिट करा देते हैं, ये देखे गाइस, आय हाय माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, चेक करें। अब थोड़ा मिट्टी का था अंदर, हम पानी के अंदर डल गया है भाईजान, तो आपको सारा चारों दफा विजिट कराते हैं, ये देखे गाइस। तो भाईजान तू तो साइड पे हो यार, क्या तमाशा रहा है, क्या किया? ये देखा लिया मैं तार लगा रहा है भाई, आयो जरा अरसलान साहब वीडियो में बनाने, ये पकड़ो मेरा, ओ भाई मुझे चलाना आता है। तो फाइनली गाइस भाईजान बटन चला दिया मैंने, तो पानी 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 बंद कर दो। अरे भाई पानी, हाय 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 भाई जल्दी आ गया। अबे भाई मुझे तो वीडियो बना दे, हां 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 मुझे ठंडी हवा लेने दो। पापा मुझे ठंडी हवा लेने दो। कॉपली पानी, हाय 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 गाइस चेक करो, गर्मी का सीजन आ गया, अबे भाई परे मारे, पापा मुझे भी लेना दो। हाय हाय गाइस बहुत मजा आ रहा है, यकीन करो इतनी गर्मी है ना, गर्मी जो पड़ रही है ना भाई फैसलाबाद में, तो इसे मतलब एसी भी ले लो है ना पहला, वो भी नहीं है, तो इसलिए हमने थोड़ा छोटा कूलर लिया, एयर कूलर लिया, देख ले गाइस ये चेक कर, हाय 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 बहुत ठंडी हवा आती है, हमें भी ठंडी हवा आ रही है। बहुत ठंडी। चलो ठंडी हवा आ रही है। हम छोटा सा है। तो गाइस आपको ये सरप्राइज बहुत अच्छा लगा भैया, मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि मैंने इसकी जो सी ऊपर वाली लुक है ना माशाल्लाह, वो देखें, ये देखें, आय हाय ये जोन सी माशाल्लाह इसकी लुक, ये जोन सी इसकी प्यारी सी लुक है ना भाईजान, ये सारी है, सारी ये ही ग्रेस मारती है, बाकी भाईजान फुल साइज है, ये फुल साइज मतलब कि सबसे बड़ा एयर कूलर है, तो ठीक हो गया। तो जोन से है भाईजान ये छोटे मोटे जोन से हैं भाई, कजन हमारे आए हुए हैं घर सरप्राइज दिखाने के लिए, को रहा है ए इधर आप, तेरी क्या चोरी करके ले जा रहा है, ये भाईजान बहुत बहुत तंग करता है, यकीन करो आप, इतना तंग, छोटा सा बच्चा है भाईजान, ये तंग बहुत करता है। वो मिट्टी पे। तो बाकी जौन सा है सीन पार्ट आपको सारा विजिट कराते हैं, अंदर जाके फिर एक दफा, आए हाय हाय गर्मी में तेरा याद करूंगा तुझको, भाई इसको देखो इतनी खुशी चढ़ी है, इसको देखो
इतनी खुशी चढ़ी? खुशी बहुत ही इसको चढ़ी है। आए हाय। हाँ जी गाइस फाइनली भाई आए। तो इसका अंदर हमने पानी शानी भाईजान फुल भरा नहीं, आधा भी आधे से भाईजान बहुत कम है। कभी यार हम फैसलाबाद में ना थोड़ी यार ना भाई हम लोर लेके आए। लो ओ भाई लाहौर से लेकर आए हैं गाइस। ये पानी इसको डालो भाईजान फाइनली गाइस लाहौर से लेकर आए हैं, देख ले स्पेशल लाहौर से ना। ये देखे आपको कैसे बताऊं, कूलर लिया है। ये देख ले माशाल्लाह माशाल्लाह अभी छप्पर बहुत खोला है इसको। बहुत अच्छा भाईजान। अभी नहीं भाई 2 दिन हो चुके हैं हाँ, कंप्लीट। 2 दिन हो गए हमको। 48 घंटे कंप्लीट हो चुके हैं गाइस। तो अंजलि अहमद भाई सरप्राइज अच्छा लगा कि नहीं? कैसे? रुको जरा सब्र करो। ठंडी हवा काटे। पीछे हो जाओ। हाँ जी आए हाय हाय गाइस देखो कौन सी हम इधर चारपाई डाल के हवा लेते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ठंडी हवा आती है भाईजान। तो ऊपर से मौसम भी फैसलाबाद में माशाल्लाह बहुत अच्छे बने हुए हैं। तो ये तार जो सी है आपको कैसे बताऊं भाईजान, ये हमारी नेट वाली तार है जो सी फाइबर की है, और उसके अलावा वो जो सी हमारे पंप की है। तो ये 2 तारें रह गई हैं भाईजान। इसको तार को भाईजान मैंने कहा था नेट वाले को अंडरग्राउंड करनी, भाईजान उसने की नहीं की उसने। तो मैंने उसको भी कर गलती की उसने। उसको कहता था ये देखना 2 मतलब कि 2 तारें रही भाई, इतनी खप नहीं पानी। यार भाई लोग बनाना कमाओ से सारी वीडियो बनानी भाईजान। तो अब इसे पैक कर दो। ओ भाई पड़े हो अब इसे यार पैक शैक करना, पैक शैक करो जो कुछ भी करना है भाईजान। तो उसके अलावा जो उनसे बाकी सीन पार्ट आपको सारा दिखाते हैं। ओके होगा गाइस। हाय हाय फैसलाबाद में बहुत अच्छा मौसम बना भाईजान। क्यों दी है तो कैसा व्लॉग बना। इसका नाम आतिफ है, आपको सारा विजिट कराता हूँ। ये मेरा तो फाइनली गाइस भाईजान तो अब हमने बाइट से कूलर के अंदर रख दिया। तो भाईजान ये देख ले यार भैया आप भी सोचे होंगे यार अली हसन भाई का ये हैंड पे क्या है, हाथ पे निशान जो बना हुआ भाईजान। तो आपको कभी बताऊंगा, लंबी कहानी है, अगर आप मेरे पास आएंगे तो आपको बताऊंगा, मतलब कि लंबे पे आगे बताऊंगा। तो ये हमारी पुरानी वाली फ्रिज है। तो भाईजान इसके अंदर बहुत कुछ पड़ा हुआ है जो आपको दिखाने के लिए है, पर थोड़ा सा ना रखना पड़ेगा सरप्राइज। उसके अलावा जो उनसे आया वो मेरे कज़न के हिसाब ला ले, मेरे उस्मान भाई ने, मेरे कज़न ने न्यू फ्रिज ली है बड़ी वाली फुल साइज। वो भी आपको जरा जिक्र आते हैं, उसके साथ ही हमारे रहते हैं कज़न मेरा उस्मान भाई। कज़न मतलब कि ना यार पुप्पो का लाल पुप्पो का बेटा है मेरा भाई, उन्होंने न्यू फ्रिज लिया तो वो आपको सारी विजिट कराते हैं। तो हमने एयर कूलर अपना उधर रख दिया भाईजान। तो ये एकदम से है घर। तो बारिश भाईजान बहुत आ गई है था, तो मतलब कि ना पिछले हफ्ते मतलब पिछले महीने के बारिश हुई थी भाईजान। तो देख लें आप कलर मतलब कि रंग जो सा पेड़ था ना थोड़ा उतर गया। ये नीचे से भी देख ले भाईजान, ये सारा आपको नज़र आ रहा होगा नीचे फर्श में पेंट है भाईजान। तो इसलिए तो पेंट बहुत कच्चा है भैया कच्चा मतलब कि मुँह से निकले। बाहर भी आपको सारा विजिट कराते हैं, उसके अलावा फ्रिज आपको दिखा के फिर एंड करते हैं। हाँ जी गाइस ये देख आशम, 1 मिनट खड़े होना, 1 मिनट खड़े होना, देखना अगर फ्रिज खोलना 1 मिनट गाइस, देखना आशम कितना छोटा लगता है। इसके अंदर ना सुकून से आशम मतलब के ना अंदर बैठ भी सकता है। ये देख इसे बंद कर भाई आशम भाई, इसे गाइस चेक करे, इसे बंद कर दो भाई जान। माशाल्लाह बहुत प्यारी है, और उसके अलावा टच भी है, वो स्पीड तेज़ हो गई है। और फ्रीज़र में इसके अलावा गोश्त वगैरह रखा हुआ उन्होंने। फ्रीज़र भी मतलब कि फुल साइज है गाइस, चेक कर ले, मुझसे भी बड़ी है भाईजान फ्रिज, चेक करें मुझसे भी बड़ी है फ्रिज तकरीबन। मैं सेटिंग इसकी फिर वापस करता हूँ भाई, लॉक हो गई है गाइस। फिर ये देखें इसका लाइक भी लॉक, और उसके अलावा जो उसकी सेटिंग वगैरह स्पीड तेज़ करने वाली ठीक होगा गाइस माशाल्लाह बहुत प्यारी है, अल्लाह पाक नसीब करे ठीक होगा गाइस। उसके अलावा जो है बाकी सीन पार्ट ओके। तो अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि हमारे ऐसे मज़ेदार व्लॉग सबसे पहले आपके पास है। ओके होगा गाइस, मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अल्लाह हाफिज़ जी।
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक आप ब्रांड न्यू व्लॉग।